नमस्कार दोस्तों, होममेड टेस्टी वेज फूड में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। चलिए शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए हम लेंगे काली मिर्च के 15 से 20 दाने। यह बहुत ही उपयोगी व सुलभ औषधि है। यह कफ, पित्त और वायु पर नियंत्रण करती है। साथ ही शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती है। यह सर्दी खांसी में बेहद उपयोगी होती है। यह भूख बढ़ाती है और गैस को भी दूर करती है। अब हमें लेना है 8 से 10 पीस लौंग जिनमें फूल लगे हुए हों। यह एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होती है। इसका उपयोग सर्दी खांसी से लेकर मधुमेह और अस्थमा जैसी गंभीर बीमारियों के इलाज में किया जाता है। अब हम लेंगे 2 छोटी इलायची। इसका उपयोग फ्लेवर के लिए किया जाता है। इसकी तासीर गर्म होती है। यह अस्थमा, जुकाम, खांसी के उपचार में सहायक होती है। यह फेफड़ों में ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाती है। अब हम मीडियम साइज की 2 पीपली लेंगे। इसे पीपर भी कहा जाता है। इसका उपयोग सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी और वायरल फीवर में किया जाता है। यह एक तरह से आयुर्वेदिक एंटीबायोटिक होती है। यह पाचन संबंधी विकारों को दूर करने में सहायक है। अब हम लेंगे 1 से 1.5 इंच सौंठ। यह हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में सहायक है। इसका उपयोग भी सर्दी, जुकाम, खांसी और मौसमी बीमारियों के इलाज में किया जाता है। इसका उपयोग अपच एवं गैस जैसी समस्याओं के उपचार में किया जाता है। अब हम लेंगे मुलैठी। इसे यष्टि मधु भी कहते हैं। इसका स्वाद हल्का मीठा होता है। यह खांसी, जुकाम, गले की खराश, गले में जलन और ब्रोंकाइटिस के इलाज में सहायक है। इन सभी चीज़ों को बारीक या दरदरा पीस लेना है। अब हमें जितने कप काढ़ा तैयार करना है उससे दोगुने कप पानी लेना है। यहाँ हम 4 कप काढ़ा तैयार कर रहे हैं, इसलिए हम 8 कप पानी को किसी भगोने में लेकर गर्म करेंगे। अब हम पीसे गए मिश्रण को पानी में डाल देंगे। अब हम लेंगे तुलसी के 8 से 10 पत्ते। इसे हम हाथ से तोड़कर पानी में डालेंगे ताकि तुलसी का अधिक से अधिक अर्क काढ़े में उतर आए। यह नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर है जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। यह एक एंटीऑक्सीडेंट भी है। इसका उपयोग सर्दी, खांसी, बुखार, फ्लू, गले में खराश और मौसमी बीमारियों के उपचार में किया जाता है। अब हम इसे मीडियम आंच पर उबालेंगे। इसे तब तक उबालना है जब तक कि पानी की मात्रा आधी न रह जाए। इसे बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। पानी का कलर डार्क हो गया है, साथ ही मात्रा आधी रह गई है। इसका मतलब हुआ कि हमारा काढ़ा अब अच्छे से पक चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। काढ़ा बनकर तैयार है। इसे छान लें। इसे गर्मा गर्म घूंट घूंट कर पीना चाहिए। इसे आधा कप से लेकर 1 कप तक दिन में 2-3 बार पी सकते हैं। सर्दियों और बरसात के मौसम में इसे पीना अत्यंत लाभकारी होता है। इसे पीने से हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इसके उपयोग से सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में खराश, बुखार, वायरल फीवर व मौसमी बीमारियों में बहुत ही लाभ होता है। इसे पीने से अपच, भूख न लगना और गैस जैसी पाचन संबंधी समस्याओं में भी आराम मिलता है। यदि आप भी सर्दी, जुकाम, खांसी, वायरल फीवर जैसी समस्याओं से पीड़ित हैं तो इस घरेलू नुस्खे को एक बार जरूर आजमाएं।